आज दोस्तों डे है जंगल कुकिंग का और स्टार्ट करते हैं अपना आज का व्लॉग। तो स्टार्टिंग से लेकर लास्ट तक देखें, पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। दोस्तों बनाएंगे हम कड़ी चावल और चावल रख लेते हैं पहले पतले के लिए। भाई साहब भी कर रहे हैं हमारा वेट। तो दोस्तों चावल हमारा बन चुका है। अब बनानी है हमें कड़ी जोई बात। तो चावल को निकाल लेते हैं और करते हैं कड़ी की तैयारी। तो कढ़ाई हमारी गर्म हो चुकी है, डालते हैं इसमें तेल। थोड़ा सा इसमें जीरा, डालते हैं इसमें थोड़ा सा बेसन और इसे भून लेते हैं अच्छे से। डालते हैं दोस्तों इसमें छाछ, डालते हैं मसाले, थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा गरम मसाला, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर और मसाला और थोड़ा सा नमक स्वाद अनुसार। कटी मूली, आप पकौड़ी भी यूज़ कर सकते हो उसमें, और ये मूली फेंस के भी डाल सकते हैं, लेकिन अभी साधन नहीं है फेंसने के, तो नॉर्मली इसको काट के हमने डाल दिया। एक बॉईल आने देना है बस, उसके बाद हमारी कड़ी रेडी और चावल हमारा बन चुका है। फिर खाते हैं कड़ी चावल। तो दोस्तों ऑलमोस्ट हमारी कड़ी बन चुकी है। आए थे मच्छी पकड़ने, लेकिन झोली भात खा रहे हैं। तो बन चुका है हमारा कड़ी चावल, सर्व करते हैं इसे। तो वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू।